मूवीज में सुनाई देने वाले साउंड इफेक्ट्स आखिर कैसे रिकॉर्ड होते हैं? सबसे पहले मूवीज में जो घोड़ों के भागने की आवाज होती है उसे नारियल के छिलके से कुछ इस तरह से रिकॉर्ड किया जाता है। नेक्स्ट फिल्मों में जब फाइट होती है तो जो डिशम डिशम वाला साउंड होता है उसे कच्चे मांस में मुक्का मारकर रिकॉर्ड किया जाता है। नेक्स्ट मूवीज में पटाखे फूटने की आवाज तो आपने सुनी होगी, उसे बैलून के ऊपर कार चलाकर कुछ इस तरह से रिकॉर्ड किया जाता है। नेक्स्ट फिल्मों में जब किसी को भर के रैप्टा मारते हैं तो वो असल में चप्पल को जमीन से मारने की आवाज होती है। नेक्स्ट मूवीज में जो एयरक्राफ्ट के फ्लाई करने की वॉइस होती है उसे टायर के ऊपर एक कार्ड को इस तरीके से घिसकर रिकॉर्ड किया जाता है। नेक्स्ट ज़ॉम्बीज़ मूवीज में जब ज़ॉम्बी किसी को खा रहे होते हैं उस वॉइस को टमाटर को इतनी बुरी तरह से खाते हुए रिकॉर्ड किया जाता है।